हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम किशोर ठाकुर कच्छ गुजरात से किशोर टेक सपोर्ट चैनल में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स आज का टॉपिक है यूनिवर्सल होम थिएटर हमारे पास रिपेयर होने आए हैं, जो कि आवाज़ नहीं आ रही है, वॉल्यूम भी खराब है और कुछ हमिंग वगैरह आ रहा है। तो होम थिएटर को रिपेयर करने में फ्रेंड्स काफ़ी इसमें परेशानी होने वाली है और फॉल्ट भी ऐसा है। तो वीडियो को अंत तक देखना, क्योंकि होम थिएटर के फॉल्ट में काफ़ी कुछ नॉलेज मिलेगा। नए टेक्नीशियन भाई तो खास ये वीडियो देखना है, क्योंकि फॉल्ट ही कुछ ऐसा है। तो चलिए आइए स्टेप बाय स्टेप देखते हैं कि यूनिवर्सल में क्या प्रॉब्लम है होम थिएटर में। तो फ्रेंड्स जैसे कि देख सकते हो आप, ये हमारे पास होम थिएटर रिपेयर होने आए हैं यूनिवर्सल कंपनी का। तो इसको जब पावर ऑन करते हैं तो आप देख सकते हैं इसमें कुछ इस तरह का हमिंग आ रहा है और इसमें ये वॉल्यूम सब खराब थे, जो कि काम नहीं कर रहे थे। तो इसमें हमने तीनों वॉल्यूम चेंज कर दिए हैं और अभी भी आप देख सकते हो कि इसमें कुछ इस तरह का आवाज आ रहा है। ये देखो इस तरह का आवाज आ रहा है, क्योंकि ऐसा आवाज तो नहीं आना चाहिए, हमिंग आ रहा है फ्रेंड्स। तो चलिए देखते हैं इसमें क्या बीमारी है। बीमारी ही बोला जाता है इसको। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो, ये इसमें 4 आईसी लगी हुई है, 2 वूफर आईसी है और 2 स्पीकर आईसी है, आप देख सकते हो। तो इसको जैसे मैं चालू कर रहा हूँ तो आप देख सकते हो इसमें इस तरह का हमिंग आ रहा है, यानी कि ऑडियो सही आ रहा है। ये वूफर है दोनों, ये लेफ्ट साइड स्पीकर, ये राइट साइड स्पीकर। ऐसा इस स्पीकर में हो रहा है। हमने इसको आईसी को चेंज कर दिया है, फिर भी हमारा प्रॉब्लम वही का वही है फ्रेंड्स, क्योंकि आवाज़ में कुछ सुधार नहीं आया, क्योंकि आईसी तो हमने नया डाल दिया। फिर हमने इसी को इस साइड से देखा तो हमको यहाँ पे कुछ रजिस्टर जले हुए नजर आए। आप देख सकते हो कि यहाँ पे ये वाला रजिस्टर हमको जला हुआ नजर आया, जो कि 2.2 ओम्स का रजिस्टर है, जो कि इस आईसी में लगता है। और दूसरा ये वाला है, ये कम जला हुआ है फ्रेंड्स, लेकिन जला हुआ तो है। ये इस आईसी का है और ये इस आईसी से ग्राउंड होता है। तो मैं आपको पीसीबी में दिखाना चाहता हूँ फ्रेंड्स कहाँ लगता है ये रजिस्टर। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो कि यहाँ इस आईसी के यहाँ से एक पीएफ लगता है ये वाला, और यहाँ से ग्राउंड होता है रजिस्टर 2.2 ओम्स का। और वही सेम आईसी में इसी में भी यहाँ से एक पीएफ लगता है और यहाँ से एक रजिस्टर ग्राउंड होता है 2.2 ओम्स का। तो हमारा इस आईसी से जो नॉइस आ रहा है खराब, तो इस आईसी आ रहा है, इस आईसी से भी आ रहा है लेकिन कम आ रहा है, यानी कि ये रजिस्टर कम जला हुआ है और ये आईसी का जो रजिस्टर है ये वाला 2.2 ओम्स का, ये ज़्यादा जला हुआ है। तो हम क्या करेंगे कि ये दोनों रजिस्टर को पहले डालेंगे, क्योंकि पहले देख लेना आपको इसमें कुछ जला हुआ तो नहीं है, क्योंकि मैंने नहीं देखा था, इसीलिए मेरे को ये आईसी डालनी पड़ी। तो आपको पहले देख लेना है कि कुछ रजिस्टर वगैरह इसमें जले हुए हैं या नहीं है। तो हम लोग पहले इस दोनों रजिस्टर को चेंज करेंगे, फिर देखेंगे कि हमारा आवाज़ सही होता है या नहीं होता है फ्रेंड्स। तो जैसे कि फ्रेंड्स आप देख सकते हो, हमने दोनों रजिस्टर को यहाँ ग्राउंड में जो लगते हैं वाया पीएफ होके, दोनों को यहाँ से हमने ग्राउंड कर दिया है, जो कि जला हुआ था, जो हमने सेम सर्किट से निकाला है। आप देख सकते हो ऐसा, ये भी एक होम थिएटर का पीसीबी है, इसी में से हमने 2 रजिस्टर निकाला है और हमने यहाँ पे
लगा दिया है। तो अभी चेक करेंगे हम लोग कि हमारा जो आवाज़ था उसमें कुछ सुधार आया है या नहीं आया है फ्रेंड्स। तो इसको करेंगे हम चालू। तो आप देख सकते हो कि इसमें कुछ आवाज़ नहीं आया, यानी कि हमारा जो हमिंग का प्रॉब्लम था वो अभी सही हो गया है। और आप देख सकते हो कि पावर ऑन सही, आप देख सकते आवाज़ भी सही आ गया। तो फ्रेंड्स अभी इसका हम लोग आवाज़ सुनेंगे। इसमें हम लोग पेन ड्राइव लगाएंगे। ये देख सकते फ्रेंड, ये पूरी तरह से ये कंप्लीट हो गया। आईसी चेंज करने से नहीं हुआ, लेकिन हमारा ये 2 रजिस्टर था उसको चेंज करने से हमारा ये सही तरह से दोनों स्पीकर का आवाज़ सही आ रहा है। ये देख सकते हो फ्रेंड्स, ये पूरी तरह से कंप्लीट सही हो गया। तो यही था फ्रेंड्स वीडियो, और इसी तरह का वीडियो देखने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करके रखें और बेल को ऑल पे दबा के रखें, ताकि आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिले। वीडियो देखने के लिए खूब खूब धन्यवाद फ्रेंड्स। इसी तरह का फॉल्ट हम जेन्युइन लाते रहते हैं हमारे चैनल पे, और लाइव रहता है फ्रेंड्स, कोई एडिटिंग नहीं रहता है। थैंक यू सो मच।